क्या आप सीजनल कोल्ड, कफ, छींके आना, नाक बहना, आंखों से पानी आना और बलगम से परेशान हैं? तो आप ट्राई कर सकते हैं GNTL कंज्यूमर हेल्थ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का प्रोडक्ट बेनाड्रिल सिरप। इसमें होता है डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट। इसकी करंट MRP 150 ml बॉटल के लिए 110 रुपये है। इसे आप 1mg.com से 97 में खरीद सकते हैं। बेनाड्रिल सर्दी खांसी के सभी एलर्जीज को कम करता है। रनी नोज, स्टफी नोज, स्नीजिंग, वाटरी आइज और म्यूकस को पतला करके उसको बाहर निकालना आसान करता है। ये बलगम को खत्म करके खांसी से राहत देता है। अडल्ट डोसेज यानी बड़े लोग इसे दिन में 3 बार 5 ml तक ले सकते हैं, खाने के साथ या खाने के बिना भी। लेकिन इसे हर दिन सेम टाइम पर लेना बेहतर होता है। इसके कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द होना, नींद आना, चक्कर आना और किसी किसी को इसके कंटेंट की एलर्जी भी हो सकती है। जनरली ये साइड इफेक्ट जल्दी कम हो जाते हैं, लेकिन अगर किसी को हद से ज्यादा हो तो इसे लेना फौरन बंद करें और डॉक्टर को दिखाएं। कोई भी दवा इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें और ऐसे ही और दवाओं के बारे में जानने के लिए मेडिसिन दवा चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।